कंफ्यूज बिटवीन पी वेव एंड एस वेव, यूपीएससी आपको इसमें पक्का फंसाएगा। दोनों ही अर्थक्वेक के टाइम निकलती हैं बट काफी अलग होती हैं। पी वेव की बात करी जाए तो ये सबसे पहले सरफेस पे पहुंचती है बिकॉज दे आर फास्टेस्ट सिस्मिक वेव, वेयर एस वेव पी वेव्स के बाद पहुंचती हैं बिकॉज दे आर कंपैरेटिवली स्लोअर। पी वेव की बात करी जाए तो ये सॉलिड, लिक्विड एंड गैस तीनों से फ्लो करती है, वेयर एस वेव खाली सॉलिड से ट्रेवल करती है। पी वेव की बात करी जाए तो इसका मोशन होता है पुश एंड पुल लाइक अ स्प्रिंग कंप्रेशन, वेयर एस वेव का मोशन होता है साइड टू साइड, और साइड टू साइड होने की वजह से एस वेव पी वेव की कंपैरेटिवली ज्यादा डिस्ट्रक्टिव होती है। हो गया ना कंपैरिजन सिंपल। मिलते हैं कल नए कंपैरिजन के साथ। आप ये रील सेव कर लो फ्यूचर रिवीजन के लिए।